ये टॉप लोड वॉशिंग मशीन का स्थिति पहले कुछ ऐसा था। देखिए बॉडी नीचे का पूरा डैमेज हुआ है, आगे पीछे ऊपर नीचे सब तरफ डैमेज है, मशीन सही से खड़ा नहीं हो पा रहा है। अब देखिए बॉडी रिपेयर होने के बाद मशीन का स्थिति, जहाँ जहाँ पर बॉडी डैमेज हुआ था वहाँ पर नया सीट लगा है। इसका सामने का पैनल भी डैमेज था, इसमें भी नया सीट लगा है। पैनल को मशीन में फिटिंग करने से पहले इसको रंग कर रहे हैं। पैनल को रंग करने के बाद इसके एक एक करके सारा पार्ट्स मशीन में फिट कर रहे हैं। अब देखिए सामने के पैनल फिट करने के बाद मशीन का लुक कुछ ऐसा लग रहा है। नीचे जहाँ जहाँ पर रिपेयरिंग हुआ था वहाँ पर भी रंग कर दिए है। इस मशीन का सारा काम खत्म करने के बाद इसका फाइनल लुक देखिए कितना गजब का लग रहा है। ये मशीन का बॉडी रिपेयरिंग कैसा हुआ है आप लोग कमेंट कर जरूर बताना। ऐसा टेक्निकल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसा वीडियो रोज डालता हूँ, आप लोगों को बहुत कुछ सीखने मिलेगा।